अच्छा अच्छा थैंक यू नीरज, थैंक यू वेरी मच नीरज। आई एम आई ऑडिबल? दबा स्विच ऑन कर, ऑन कर नीरज सर, दबा प्लस ऑडिबल। यस सर, ओके। हेलो, या देयर आर सम साउंड कमिंग फ्रॉम द बैकग्राउंड, सो रेस्पेक्टेड स्पीकर ऑफ टुडे सेशन श्री मनीष गुप्ता जी, हेड्स ऑफ द डिपार्टमेंट्स, फैकल्टी मेंबर्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, ए वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। First of all, I would like to welcome our today's speaker, Mr. Manish, and then faculty members and students in the first activity of the third quarter of IIC cell of YCET. We have already completed two quarters of IIC activities, and I'm very happy that today mechanical engineering part has taken up the first activity of the third quarter. In that connection, today the department has invited a keynote speaker, Mr. Manish Gupta, on the topic successful startup founder. Mr. Manish Gupta, as Mr. Neeraj has already introduced, that he is the founder director of Installation Energy Private Limited, Flutcon Engineers Private Limited, Print Pink City Pipe Fitting Private Limited. So he's a very, I mean, like a successful entrepreneur, I would say. And he has worked hard in his life. I hope that today's talk on the successful startup founder will be very, very interesting, very, very informative to all the students of mechanical engineering. So I wish all the best and hope that this talk will be a great success for the students. Thank you very much. Hello. Neeraj? Hello, Neeraj. Hello, Neeraj. Thank you, sir, for your nice words. Now I would like to invite our guest or our resource person, Manish Gupta sir, to kindly share his success story with our students. Over to Manish. Thank you, Neeraj. Am I audible? Hello. Yes, you are. Thank you very much, Neeraj, for inviting me on this today's session, and also very much thankful AK Srivastava sahab for welcoming me. Hello boys, are you listening me? I hope it's a very warm good morning, and right now that it is 12:05, so it is good afternoon rather say. First of all, Neeraj introduced me lots of. I will also introduce you to your Neeraj sir. Neeraj sir and me, we both doing our BE together from the Jalgaon. We are pass out in year 1998, and he is my classmate, he is my batchmate, and he is not my roommate but my neighbor. My room and your Neeraj sir room is nearby, and we had a great time in college with together. Neeraj is also a very great guy and a very good person and a very good friend.
So I think, and very lovable. So I think the same thing he's doing in with you. He's enjoying your, I think, his student life. So I will once again thank you, Mr. Neeraj Pandita. Hello. Hello. Am I audible? Yes, yes, yes. You are audible. You are audible. Okay. So, Neeraj, invite me here to share the success story, or you can say the entrepreneurship story of mine. So I would share you with all you few of things, what we are doing, how we are started, and what we are doing right now, and what is our future planning, how we can do the things rightly. Because in today's world, people are doing lots of things, but the main thing, how we do the things right thing. I think जैसे कहते हैं ना कि मेहनत तो सभी करते हैं, लेकिन स्मार्टली मेहनत और स्मार्टली वर्क कौन करता है? This is the way. आज का जो टाइम है, that is the smart work, not the hard work. So first of all, friends, the main thing I would like to share you, if you want to get or success anything in your life, then you have a vision. You must have a vision. Whatever you're doing, whatever you are planning to do, you must clear your vision. When you set your vision, when you're doing your every work, everything with your vision, then you must achieve and you must make a goal for yourself. Whatever the life, whatever the goal for your life, you will think start from right now. I think you all are in currently second year, third year, or maybe your final year students. So this is the right time. This is the right word where you can set a goal for your future life, because you all people are in the information age. Whenever we were the students, there is no mobile was there. There is no internet. There is nothing. At that time, we also can't believe. हम लोग अपने घर पे चिट्ठी लिखा करते थे कॉलेज में. उस समय फोन भी नहीं थे हमारे पास, मोबाइल फोन भी नहीं थे और इंटरनेट भी नहीं था, कुछ भी नहीं था उस समय पे. तो दैट वाज द डे. एंड टुडे यू आर ऑल लिविंग इन द इंफॉर्मेशन मीडिया, इंफॉर्मेशन एरा, वेयर यू कैन फाइंड एनीथिंग, व्हाटएवर यू वांट इन योर हैंड. इन टुडेज वर्ल्ड, व्हाटएवर यू वांट यू कैन हैव इन योर वर्ल्ड. सो दिस इज दैट टाइम, एंड दिस टाइम इज वेरी वेरी चेंज. एंड फ्रॉम दिस टाइम, इफ योर particular right time to set a vision and set a goal for your upcoming life, for your future life. आप लोग जब इंजीनियर बनके निकलोगे, आप जब इंजीनियर बनके यहाँ से इस कैंपस से, इस कॉलेज से बाहर जाओगे, तो डेफिनेटली जो बाहर की दुनिया है और कॉलेज की जो दुनिया है, दैट इज टोटली डिफरेंट. लेकिन क्योंकि हमारी नींव यहीं से रखी होती है, हमारी पढ़ाई यहीं से होती है, तो आगे आने वाली जो हमारी लाइफ है वो हमारी यहीं से डिसाइड होती है. तो बहुत जरूरी है कि हम यहाँ पे क्या करते हैं और किस तरीके से करते हैं, वो हमारे आगे आने वाले फ्यूचर को और आगे आने वाले हमारी लाइफ को डिसाइड करते हैं. सबसे पहले कॉलेज में आप कोशिश कीजिए, एक ऐसा एक अपने लिए एक दोस्त बनाइए, अपने इस तरह का एक सर्कल बनाइए जो कि आज के लिए नहीं, आपके आगे के लिए भी लाइफ के लिए एसेट बने. कुछ लोगों के हो सकता है यहाँ पे लाइफ टाइम के दोस्त भी बनेंगे, कुछ लोगों के हो सकता है यहाँ पे कॉलेज टाइम के दोस्त ही बनेंगे, लेकिन आप उन दोस्तों को एज एसेट बनाइए, जैसे लाइफ में जब भी आप आगे बढ़ें तो डेफिनेटली वो दोस्त आपके एक एसेट की तरह आपके साथ रहें. अपनी यादें बनाइए यहाँ से, जितनी आप यादें यहाँ से सजो सकते हैं जो आपके आगे आने वाले लाइफ में आपको काम आएंगी और हमेशा आपको इंस्पायर करेंगी कुछ नया करने के लिए, कुछ बड़ा करने के लिए. जो भी आप काम करते हैं अपनी लाइफ में, जो कुछ भी करते हैं, यू हैव टू लव इट. जब तक आप अपने जिस किसी भी काम को करते हैं उससे लगाव ना करें, उससे प्यार ना करें, तो आप उस काम को कभी भी सक्सेसफुली और दिल से कर ही नहीं सकते हैं. तो जो कोई भी आप अपने लाइफ का गोल सेट करें, आप वो गोल सेट करें जिसको आप बिल्कुल अपने दिल से लगा के आगे बढ़ सकते हैं. मैं खुद अपनी लाइफ की आपको स्टोरी बताता हूँ. 1998 में हमने इंजीनियरिंग पास आउट करी. पास आउट करके मैं भी अपने घर चला गया. मैं आगरा यूपी से बिलोंग करता हूँ. आगरा के पास एक छोटा सा टाउन है, मैं वहां से बिलोंग करता हूँ. शमशाबाद उस टाउन का नाम है. मेरे फादर की वहाँ पे अपनी शॉप है, हम लोग वहाँ के पेरेंटल रहने वाले. लेकिन मेरा शुरू से कुछ सपना था कि मेरे को कुछ नया करना है, कुछ अलग करना है. तो देन आफ्टर मेरे फादर ने मेरा इंजीनियरिंग में एडमिशन कराया. तो उसके वो टाइम जब इस तरह का था जहाँ पे इंजीनियर्स को और यू कैन से एंटरप्रेन्योरशिप की एक शुरुआत थी इंडिया में. लोग बाग इस सिस्टम्स को इतना ज्यादा फॉलो नहीं करते थे, जानते नहीं थे तो क्या करना है, किस तरीके से करना है. इंजीनियरिंग करने के बाद कुछ टाइम में मैंने यूपी में कानपुर में जॉब भी करी.
एक जगह पे मैंने जॉब भी किया, देन आफ्टर आई विल कम मूव टू जयपुर. जयपुर में मेरा एक फ्रेंड और है जो हमारे साथ ही है, नीरज पंडिता जी भी जानते हैं, मिस्टर विकास जैन, ही इज आल्सो विद मी. हम तीन लोग साथ में थे, देन हम लोगों ने, दो लोगों ने डिसाइड किया कि वी हैव टू स्टार्ट समथिंग फ्रॉम द स्ट्रेच, नियरली फ्रॉम द स्ट्रेच इन द जयपुर. सो वी टुक अ वेरी फ्यू अमाउंट फ्रॉम अवर फादर्स, मी एंड मिस्टर विकास जैन, और हमने एक कंपनी के एक छोटे से काम से राजस्थान में हमने शुरुआत करी. उस कंपनी की हमने डीलर डिस्ट्रीब्यूटरशिप ली, लेकिन क्योंकि शुरू से मेरा विजन था कि हमें उस कंपनी में कुछ काम करना है, कहीं ना कहीं उस कंपनी को आगे लेके जाना है, तो हमने जो फ्लूड कॉन इंजीनियर्स कंपनी, जो अभी नीरज पंडिता जी आपको बता रहे थे, हमने उसको इस्टेब्लिश किया ईयर 2000 में, और उसमें वो काम शुरू किया. मैं राजस्थान में नया था, मैं राजस्थान में किसी को नहीं जानता था, कोई ऐसा जानकार नहीं था, लेकिन जुनून था कुछ करना है, घर से बाहर निकले हैं तो कुछ करके दिखाना है. तो इंडस्ट्रियल एरिया लोगों के यहाँ पे, इंडस्ट्री में मैं विजिट्स के लिए जाता था, ट्रेवल करता था थ्रू आउट द राजस्थान में ट्रेवल करता था. एक टाइम था कि मैं महीने के 20-25 दिन ट्रेवल किया करता था, और उस समय पे सिर्फ एक जुनून था, एक गोल लिया हुआ था कि जिस कंपनी का हमने काम शुरुआत किया उस कंपनी को राजस्थान की नंबर वन कंपनी बनाना है. और इसी कड़ी में हमने धीरे धीरे मेहनत करके 2005 में एक काफी बड़ी कंपनी को अपने साथ जोड़ा. आप लोगों ने नाम सुना होगा शायद जिंदल पाइप्स. जिंदल पाइप्स के हमने राजस्थान के डिस्ट्रीब्यूटर बने. उस कंपनी से हमने अपनी कंपनी को और बड़ा किया, और धीरे धीरे टाइम इस तरह का आया कि 2010-12 में, जैसा मैंने आपसे कहा था, एक विजन और एक गोल सेट किया कि मेरे को राजस्थान का सबसे बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर या उस पर्टिकुलर रेंज में हमारे को काम करना है. तो 2011-12 में वी गॉट द हाईएस्ट सेलिंग अवार्ड इन द राजस्थान फ्रॉम द जिंदल पाइप्स. और मेरे को याद है जब 2005 में हमने उस कंपनी की डिस्ट्रीब्यूटरशिप ली थी, तो उसके वाइस प्रेसिडेंट हमारे को मिले थे, और उन्होंने कहा था कि हम जस्ट लाइक ए बॉय, उस समय हमारी 27-28 साल उम्र रही होगी, तो कि आप लोग क्या काम करोगे. उस समय पे जिंदल की एक छोटी सी सेल हुआ करती थी राजस्थान में, तो उन्होंने हमारे को टारगेट दिया कि आपको 100 टन महीने का माल बेचना है. तो हमने कहा कि नहीं, हम 100 टन नहीं, आपको 250 टन करके दिखाएंगे. और वो हमने अचीवमेंट राजस्थान में उनको सिर्फ और सिर्फ 2 साल के अंदर करके दिया. लेकिन ये सिर्फ डेडिकेशन, विजन और रेगुलर मेहनत से होता है. मेहनत का कोई भी तोड़ नहीं है. आप जब किसी भी गोल को अपने साथ लेते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपको उसके लिए 75% हार्डवर्क और 25% आपका लक काम आता है. लेकिन आपको हार्डवर्क तो करना ही होगा, देन आफ्टर आप उस लक के साथ मिलकर 100% अपने गोल को अचीव कर पाएंगे. तो हमने उस कंपनी को धीरे धीरे करके आगे बढ़ाया. देन आफ्टर हम एक ऐसे टाइम पे आ गए ईयर 2013 ईयर 2014 में, देन वी नीड टू मूव समथिंग न्यू वेंचर. कुछ लगा कि अब इस पर्टिकुलर वेंचर से कुछ नया वेंचर हम स्टार्ट करें. देन आफ्टर वी आर थिंकिंग, वी आर सर्चिंग कि किस सेक्टर में, किस वेंचर में हम लोग आगे बढ़ें. तो दैट टाइम द रिन्यूएबल एनर्जी मीन्स सोलर एनर्जी एंड विंड एनर्जी एक अपने शुरुआती दौर में थी इंडिया में. 2010 में जवाहरलाल नेहरू मिशन उस समय की तत्कालीन सरकार ने लॉन्च किया था, तो उसके तहत उन्होंने इंडिया के अंदर सोलर प्लांट्स और सोलर मैन्युफैक्चरिंग को एस्टेब्लिश करना शुरू किया था. तो 2015 में हमने सोचा कि क्यों ना इस एक पर्टिकुलर नई चीज से जुड़ा जाए. नई चीज से जुड़ने का मतलब आपको भी रहता है कि हमेशा कुछ ना कुछ रिस्क भी रहता है, लेकिन नए अपॉर्चुनिटीज और नए दरवाजे भी खुलते हैं आपके सामने. तो एक रिस्क फैक्टर को ध्यान में रखते हुए, नई अपॉर्चुनिटीज को ध्यान में रखते हुए वी एंटर इन दैट फील्ड. एंड वी दैट टाइम इन 2015 वी एस्टेब्लिश ए 1 MW ऑफ सोलर पावर प्लांट इन बीकानेर इन राजस्थान. एंड देन आफ्टर फर्दर वी आर एस्टेब्लिश इन नेक्स्ट ईयर अनदर 2 MW सोलर पावर प्लांट इन द MP इन उज्जैन डिस्ट्रिक्ट. आफ्टर दैट ये सारा कुछ हमने एस्टेब्लिश कर लिया, लेकिन आफ्टर दैट हमने सोचा कि इसमें, इस बिजनेस में या इस पर्टिकुलर सेक्टर में या इस न्यू टेक्नोलॉजी में कहीं ना कहीं हमारे को और आगे आ जाना चाहिए. देन वी आर प्लानिंग टू एस्टेब्लिश ए मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इन द राजस्थान फॉर सोलर पैनल. सो दैट टाइम देर इज नो सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग इन राजस्थान. ओनली 1 स्मॉल सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट वाज इन राजस्थान इन ईयर 2016. देन दैट टाइम वी प्लानिंग टू एस्टेब्लिश ए सोलर पावर प्लांट, सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग पावर प्लांट विद द फुली ऑटोमेशन, विद द फुली कंप्लीट न्यू टेक्नोलॉजी प्लांट. फॉर दैट वी हैव टू विजिट यूरोप ऑल्सो, वी हैड टू विजिट टू चाइना ऑल्सो टू डिसाइड द प्लांट मशीन्स. बट
that time also our vision was that we have established the plant that is best in our area, best in our Rajasthan. Then we established that plant in the year 2017, and after that the whole story changed. We came into the picture, we came into the solar manufacturing. Gradually we increasing our capacity also, and that capacity we increase up to highest in 2019, and that time we become the highest solar panel manufacturer in Rajasthan. And this becomes, so earlier I told you just how we set your vision, how you set your goal, so that whatever you want, whatever you think, you can step by step you can go there and you achieve your goal. ये बात आप मान के चलिएगा कि पहली बार में कुछ भी अच्छा नहीं होता, पहली बार में कोई भी चीज नहीं होती है, आपको चीजों को रिपीट करना पड़ता है. जो चीज आप करना चाहते हो, जो काम आप करना चाहते हो, वो आपको रिपीट करना होता है. आज के टाइम में असंभव कुछ भी नहीं है, जो भी आप करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, वो गोल आप प्राप्त कर सकते हैं जो भी आप अपनी लाइफ के लिए चाहते हैं. नेल्सन मंडेला ने भी कहा है, अगर आपने कभी सुना हो या उनको पढ़ा हो, Everything is impossible until someone does it. तो कोई भी चीज आज असंभव नहीं है. हम जिस पर्टिकुलर दुनिया में रहते हैं, आप जो चाहें, जिस तरीके से चाहें, आप वो कर सकते हैं. उसके लिए जरूरी है आपको एक विजन बनाना, अपनी लाइफ का गोल बनाना, और वो गोल आज आपको डिसाइड करना होगा. दिस इज द राइट टाइम एंड दिस इज द राइट प्लेस. आज आपको ये डिसाइड करेगा सारा चीज है कि आज आपका फ्रेंड सर्किल कैसा है. आज आप जो सुबह से लेकर शाम तक जब आप अपना पूरा टाइम निकालते हैं, आई थिंक मोस्टली आज भी शायद हम लोग ऑनलाइन क्लासेस या यही सारी चीजें अभी तक चल रही हैं, ऑफलाइन क्लासेस या फिजिकल क्लासेस अभी भी कॉलेजेस में स्टार्ट नहीं हुई हैं. जब भी आपके पास क्लास स्टार्ट हो जाए, ऑनलाइन आप क्लासेस भी करते हैं, आपके पास बहुत टाइम होता है, आपका एक फ्रेंड सर्किल होता है, आपके दोस्त होते हैं, वो डिफाइन करते हैं आप जिनके साथ बैठते हैं कि आप किस तरह की सोच के साथ अपनी लाइफ को आगे डिफाइन करेंगे. क्योंकि ये आपके कॉलेज का टाइम है, स्कूल का टाइम नहीं है. यहाँ पे आप जो पूरे दिन आपके फ्रेंड सर्किल के साथ डिसाइड करेंगे, जो पूरे दिन फ्रेंड सर्किल के साथ आप डिस्कस करेंगे, वही आपके आगे के गोल को, आपकी लाइफ को सेट करेगा. तो कुछ ऐसे दोस्त बनाइए यहाँ पे, कुछ ऐसे फ्रेंड सर्किल को आप यहाँ पे अपने साथ रखिए जो कि आपके लाइफ को, आपके गोल को, आपके विजन को आपको डिसाइड, आपके साथ चले और आपको आगे लेके जाए. ये कुछ रही बातें हैं अपने बिजनेस रिलेटेड. एंटरप्रेन्योरशिप में जैसे मैंने कहा, डेडिकेशन 100% हमारे को चाहिए. विदाउट डेडिकेशन आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं. मैं आपको एक चीज बताता हूँ. 1995 में मैं बॉम्बे पहली बार गया, और उस समय पे हम लोग स्टॉक एक्सचेंज की बिल्डिंग, जो BSE की बिल्डिंग है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बिल्डिंग, उसके आगे से हम लोग निकले थे. और वहां पे आपने देखा होगा बुल की एक काफी बड़ी वहां पे एक वो लगी हुई है, एक काफी बड़ी वहां पे मूर्ति सी एक लगी हुई है जो बुल है वहां पे. उस बुल के साथ हमने एक अपना फोटो खिंचाया था, और आज भी मेरे को याद है उस बिल्डिंग को देख के मैंने सोचा था अपने मन में कि एक दिन एक ऐसी कंपनी क्रिएट करूंगा, ऐसी कंपनी खड़ी करूंगा कि जो इस BSE स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड हो और इस BSE स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो. और उसी सोच के साथ मैं धीरे धीरे आगे बढ़ा. उसी सोच के साथ मैंने धीरे धीरे अपने स्टेप बाय स्टेप चीज को आगे किया, और हम आज इस कंडीशन में हैं कि इन ईयर 2021 वी लॉन्च अवर IPO फॉर दिस इंसुलेशन एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड वेरी सून इन ईयर 2021. जो मैंने सपना आज से 25 से 26 साल पहले देखा था, एक मन में मैंने सोचा था, उसको धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप करके 25-26 साल में इस पोजीशन में लेके आया कि हम इस 2021 में इंडिया 2021 हम लोग अपनी इस कंपनी का IPO लॉन्च करेंगे. तो जैसा मैंने कहा, कोई भी अचीवमेंट का या किसी भी आपके गोल का शॉर्टकट नहीं होता. आपको स्टेप बाय स्टेप चीजों को आगे लेके चलना पड़ता है. आप जो भी गोल आपके पास बनाते हैं, बहुत सारे लोग आपके पास आएंगे जो कहेंगे नहीं, ये चीज नहीं कर सकते हो आप, ये चीज आप नहीं कर सकते हो, या ये चीज गलत है, या इस चीज को करना पॉसिबल नहीं है. बट आई एम श्योर, और मैं आपको भी विश्वास दिलाता हूं, अगर आप अपने गोल के साथ आगे बढ़ते हैं और आपको अपने ऊपर विश्वास है, आप 100% उस चीज को अचीव कर सकते हैं जो आप पूरी मेहनत, पूरी विजन और पूरी ईमानदारी के साथ आगे करेंगे. तो हर चीज वो जो आप अपनी मेहनत के साथ, अपनी लगन के साथ आगे करते हैं, डेफिनेटली एक दिन आपको उस चीज में सफलता जरूर मिलेगी. हो सकता है कई बार आपको असफलता मिले, जैसा मैंने पहले भी कहा, पहली बार में कुछ नहीं होता. आपको जो चीज करते हैं
जो काम करते हैं वो आपको रिपीट करनी होती है। चार बार चीजें गलत होंगी, पांच बार चीजें गलत होंगी, लेकिन छठवीं टाइम ऐसा टाइम जरूर आएगा कि जब आपकी वो चीजें ठीक होंगी और आपके फेवरेबल होंगी जिस तरीके से आप करना चाहते हैं। द नेक्स्ट थिंग, आपको अपने गोल स्टेटमेंट का, जैसे आप उसी गोल स्टेटमेंट के आधार पर अपनी लाइफ स्टाइल को भी तय कर सकते हैं, अपनी चीजों को आगे कर सकते हैं, अपने रिजल्ट ओरिएंटेड एक्शन प्लान्स को बना सकते हैं। मैं जब भी कोई अपना प्लान बनाता हूं, मेरा आज ये पोजीशन होता है कि मैं अपने एक हफ्ते के पूरे प्लान को हफ्ते की शुरुआत में बना लेता हूं। मेरे को ये पता होता है कि अगले हफ्ते इस पर्टिकुलर पूरे वीक में मेरे को क्या क्या काम करना है, मेरा क्या क्या गोल है और उसको किस तरीके से आगे तक लेके जाना है। आप जब कल अगले आने वाले सुबह उठे या उसके आगे आने वाले सुबह, तो उसका पूरा गोल, पूरा माइंड पिक्चर आपके दिमाग में क्लियर होनी चाहिए। तो वो आपके पूरे टाइम मैनेजमेंट को क्लियर करते हुए और आपके टाइम को ज्यादा से ज्यादा गोल ओरिएंटेशन में चेंज करते हुए आपको आगे लेके जाएगा। जैसे मैंने कहा, टाइम के साथ साथ हमें कई बार अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करनी पड़ सकती है। हमें भी कई बार अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करनी पड़ी, हमें लगा कि हम इस बिजनेस में जाएं या इस बिजनेस में जाएं, लेकिन गोल क्लियर था कि मेरे को एक दिन एक ऐसी कंपनी क्रिएट करनी है कि जो एक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में मैं जिसको लिस्ट कर सकूं। तो हमें स्ट्रेटेजी जरूर जरूरत पड़ सकती है कि हम शायद चेंज करें, वक्त के साथ हमें जरूरत भी पड़ सकती है, लेकिन हमारे को गोल अपना चेंज नहीं करना है और गोल उस विजन के साथ ही आगे बनाना है जो कि हमारे को एक आगे कैरियर की और अपनी एंटरप्रेन्योरशिप की एक नई ऊंचाइयों पे लेके जाए। आज हमारे साथ आपके सर्कल में या आप आज देखते होंगे बहुत सारे ऐसे ऐसे यंग एंटरप्रेन्योर हैं जिन्होंने पूरी दुनिया को चेंज कर दिया। इंडिया में जैसे ओयो के फाउंडर हैं रितेश अग्रवाल, उन्होंने पूरे होटलिंग सिस्टम को चेंज कर दिया। तो बहुत सारे यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, हो सकता है आज आपके बीच में से कोई ऐसा यंग एंटरप्रेन्योर आगे निकले जो आगे जाके कुछ ऐसी चीज को डेवलप करे, ऐसी चीजों को बनाए कि हम आज बैठ के बात करें कि हाँ ये बच्चा या ये स्टूडेंट आज नीरज पंडिता जी के कॉलेज से पढ़ के निकला और आज वो लाइफ में और दुनिया में इतना बड़ा नाम किया, उसने इतना बड़ा काम किया। तो मैं जैसे बता रहा था आपको, कंपनी कोई भी खड़ी करने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए आपका डेडिकेशन और आपको ईमानदारी और आपके कमिटमेंट। कमिटमेंट आपको लाइफ में बहुत जरूरी है। आप कोई भी बिजनेस करें, एंटरप्रेन्योरशिप बिजनेस से ही आती है, बिजनेस में कमिटमेंट बहुत जरूरी है। आप कुछ भी काम करते हैं, एनीथिंग यू वॉन्ट टू डू, देन कमिटमेंट मस्ट, यू मस्ट हैव योर कमिटमेंट विद योर वर्क। तो जब तक आप कमिटमेंट अपने वर्क के साथ करते रहेंगे, डेफिनेटली आप अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ आगे करते रहेंगे। और मैं जैसे आपको बता रहा था सोलर बिजनेस के बारे में, सोलर बिजनेस डेफिनेटली आगे आने वाले टाइम के लिए आपके, आप सारे के सारे एंटरप्रेन्योर्स के लिए बहुत अच्छा एक सेक्टर है अपने रिन्यूएबल एनर्जी में। आप इस सेक्टर को एज ए बिजनेस, एज ए फ्यूचर, आप इस सेक्टर की तरफ या इस नए बिजनेस वेंचर की तरफ You can think about this. आप इस बिजनेस में सोलर के साथ मैन्युफैक्चरिंग में आ सकते हैं। बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, उसके लिए आप सोलर मैन्युफैक्चरिंग के लिए सोच सकते हैं। सोलर अपने ईपीसी मींस इरेक्शन प्रोक्यूरमेंट एंड कमीशनिंग के जो अपने काम होते हैं, वर्क होते हैं, जिसमें कि आपको सोलर इंस्टॉलेशन पूरे थ्रू आउट द इंडस्ट्री या आप क्या कहते हैं डोमेस्टिक एप्लीकेशन या कहीं भी आप काम कर सकते हैं। तो एज ए बिजनेस और एज ए कैरियर आप इस एक सेक्टर को चूज कर सकते हैं। करंट गवर्नमेंट का इस सेक्टर पर बहुत फोकस है। करंटली वी हैव ए विजन बाय द मोदी गवर्नमेंट टू 450 गीगावाट ऑफ द सोलर इंस्टॉलेशन इन अवर कंट्री टिल ईयर 2025 एंड मोर देन 500 गीगावाट इंस्टॉलेशन इन अप टू ईयर 2030। सो दे आर हैविंग अ वेरी बिग विजन। So in next 4 to 5 years in this sector, a very lot of you can say the investment is coming in the manufacturing sector also, and in the other sector also. The solar is having the lots of component which are we are doing the means solar panels they are there, solar inverters are there, and other raw materials equipments are also there. So it's a very you can say the wide big range. So you can opt as a career of this renewable energy. And whatever you want, so just I say, you have to focus on your vision and your goal. So that's it from my side, and all the best from all you students for your future
and for your career. Neeraj, over to you. Thank you, Manish, for your nice briefing. हमारा मेन एम है कि आज की डेट में बच्चा सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, थोड़ा बच्चे में वो हुनर आए, स्किल आए, जिसके लिए आज गवर्नमेंट इतना सारा इनिशिएटिव ले रही है. तो ऑन दैट बिहाफ हमारा जो आईआईसी सेल है वो काम कर रहा है, और उसके लिए हमारा मेन मोटो होता है कि ओनली एकेडमिक्स इज नॉट सफिशिएंट फॉर टुडेज यू कैन से इंजीनियर्स. तो उसके साथ साथ दे हैव टू डेवलप सम स्किल्स. तो हमें ये बहुत अच्छा लगता है कि जब भी हम किसी सक्सेसफुल स्टार्टअप फाउंडर को बुलाते हैं, वो अपनी स्टोरी शेयर करे, बच्चों में एक मोटिवेशन लाए. सो बाय दैट वे ये हमारी ये कोशिश रहती है. और आज जो आपने बच्चों को ब्रीफ अप दिया है, उससे बच्चों को बहुत ही अच्छा मुझे लगता है मोटिवेशन आई होगी. थैंक यू मनीष फॉर स्पेयरिंग टाइम फॉर अस. नाउ आई इन्वाइट Thank you, dignitary, for all your presence. I am grateful to our speaker for their valuable session and sparing time for imparting our students with the knowledge of successful startup founder entrepreneurs in campus. Sir, your words provided motivation, and we hope our students have gained about time management, solar manufacturing, and various sectors that have potential to grow in near future. I extend my heartiest thanks to Director YCT, Dr. Anoop Kumar Srivastava, for this program where students can enhance their knowledge and ignite the fire among them for achieving excellence. I am indeed grateful to Engineer Neeraj Pandita, HOD Mechanical Department YCT, for guiding students to learn at such platforms. I take immense pleasure in extending my sincere thanks to faculty of Mechanical Department and all students for their enthusiasm in this program. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you very much, ma'am. Thank you. Thank you, Manish. Thank you, Neeraj. Thank you for inviting me. Thank you. Now, sometime I will also invite our another dignitary, Mr. Vikas Jain. He will also share his views regarding the success story. Definitely, definitely. Always for you. Always available for you. Thank you, sir. Okay. Bye. Okay. सर मैं लीव हो गया हूँ.